नीचे देख, नीचे नीचे, हाँ नीचे बैठ के नीचे होगा। हाँ सही पकड़ा तूने, हाँ वहीं पे होगा सर। आधी रात को हम तुम बैठे हो ट्रेन में, आप दो ना बेटा मन में लड्डू फूटा। इंग्लिश जानते हो क्या? यस। हाँ बताओ। यू सेट अप एंड गो गेट आउट। क्या हो गया आपको? क्यों रो रहा है ये? मेरी तरफ देख के रो रहा है कि मैम चुप कराएंगे। आंसू का क्या आपका आंसू? So guys, if you enjoy the video, please don't forget to like and subscribe and share the video. Thank you.